अंडर वाटर वोल्केनो इरप्शन। इस इरप्शन को बनाने के लिए सबसे पहले मिट्टी का इस तरह घर तैयार कर लेना है। फिर इसके ऊपर ग्लू से कागज के फट्टे को चिपका दिया जाता है। अब इस पर पतली रस्सी लपेटकर माचिस की तिलियों को निकालकर उनका मसाला इकट्ठा करके ऑयल की मदद से इस पर चिपका देते हैं। इसके बाद बारी आती है माचिस की कुछ इस तरह की लाइन बनाने की, जिसे इस कांच के अंदर बनाकर कांच को बंद कर देते हैं एंड पानी भर दिया जाता है। तो अब इस पॉइंट से आग लगा दी जाती है और जैसे ही ये आग ट्यूब के पास पहुंचती है, ये ऐसे दिखाई पड़ता है जैसे पानी के अंदर कोई वोल्केनो इरप्शन हुआ हो। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।